نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واستعذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد اور جب تمہارے رب نے اعلان کیا تھا اگر تم شکر کرو گے تو تمہیں اور زیادہ دوں گا اور اگر نہ شکری کرو گے تو میرا عذاب بھی بڑا سخت ہے۔ بہت ہی خوبصورت آیت ہے، اور اگر دیکھا جائے تو نعمتوں کو بڑھانے کا نسخہ ہے، اور وہ کیا کہ جتنا شکر کرو گے اتنی نعمت بڑھتی جائے گی۔ شکر کیا ہوتا ہے؟ ڈکشنری میں شکر کہتے ہیں گائے کا دودھ زیادہ دینا اگرچہ اس کو چارہ کم بھی دیا جائے۔ شکر کیا ہے؟ کوئی جانور جو دودھ دیتا ہے اگرچہ اس کا مالک اس کو کم ہی چارہ دے، پھر بھی وہ زیادہ دودھ دے۔ جب اس بات کو ہم انسانوں کے لیول پہ لاتے ہیں تو اس سے مراد کیا ہوتا ہے کہ انسان کو اللہ تعالی کی طرف سے نعمت کم ملے یا زیادہ ملے، لیکن اس کی زندگی میں اطاعت بہت زیادہ ہو۔ اور اس آیت میں تو اللہ تعالیٰ نے یہ بتا دیا کہ شکر کرنا نعمتوں کو بڑھا دیتا ہے، جو جتنا شکر کرے گا اتنا زیادہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعمت پائے گا۔ اور جتنا کوئی بندہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس کی نعمتوں کو اس کی مرضی سے استعمال کرے گا اتنا زیادہ وہ شخص اللہ تعالیٰ کی رحمتوں میں ہوگا۔ قرآن پاک میں شکر کرنے والوں کے لیے بہت سارے اجر ہیں، مثلا سورۃ آل عمران کی آیت 145 میں آتا ہے سنجزی الشاکرین، ہم جلد ہی شکر گزاروں کو ان کے بدلے دیں گے۔ اسی طرح شکر کے بدلے میں اللہ تعالیٰ بندے کو عذابوں سے بچا لیتا ہے۔ سورۃ نساء کی آیت 146 میں آتا ہے ما یفعل اللہ بعذابکم ان شکرتم وآمنتم، اگر تم شکر کرو اور ایمان لاؤ تو اللہ کو تمہیں عذاب دینے سے کیا غرض ہے۔ بڑی خوبصورت آیت ہے یہ کہ جب تک تم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے رہو گے اللہ تمہیں کیوں عذاب دے گا؟ کچھ لوگ کہتے ہیں نا اللہ نے عذاب دینا ہے تو دے دے گا اور ہم جو بھی کر لیں۔ نہیں، کوئی ماں اپنے بچے کو تکلیف میں نہیں ڈالتی، لیکن اصل بات یہ کہ لوگ شکر ادا نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک شکوہ کیا ہے سورۃ سبا کی آیت 13 میں وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِي الشُّكُورُ، اور میرے تھوڑے ہی بندے شکر گزار ہیں۔ بہت دل کو توڑنے والی اور ہمیں شرمندہ کرنے والی آیت ہے۔ قرآن پاک کی کسی آیت کو سن کے اگر ایک انسان شرمندہ ہونا چاہے، اپنا منہ چھپانا چاہے، تو وہ یہی آیت ہے کہ وَقَلِيلٌ مِّنْ عِبَادِي الشُّكُورُ، میرے بندوں میں بڑے تھوڑے شکر گزار ہیں۔ اس کی چوٹ کو دل میں محسوس کرنے کی ضرورت ہے، کیا کچھ اللہ نے نہیں دیا۔ وہ خود کہتا ہے کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے۔ کوئی ہم سے پوچھے نعمت کیا ہے، کہتے ہیں وہی جو مجھے نہیں ملی، فلاں کو یہ ملا، فلاں کو یہ ملا۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ظاہری نعمتیں بھی دیں اور باطنی نعمتیں بھی دی ہیں۔ کچھ چیزوں کو ہم نعمت سمجھتے ہیں اور کچھ کے بارے میں تو کبھی سوچتے ہی نہیں۔ ہم ہو سکتا ہے کہ مال کو نعمت سمجھیں، لیکن ہم وقت کو نعمت نہیں سمجھتے۔
अपनी स्किन को कितने लोग हैं जो नेमत समझते हैं, सिर्फ ऊपर से खाल हटा ली जाती तो हमारी हड्डियां और हमारा गोश्त हमें बाहर दिखता, क्या बनता। कपड़े देख लीजिए जो अल्लाह देता है, इतने कपड़े और कहते हैं नथिंग टू वियर, क्या पहने, कुछ भी तो नहीं है। एक दांत में दर्द हो जाता है ना तो डॉक्टर के पास भागते हैं, और वो खूब पैसे लेके मुख्तलिफ टूल्स को इस्तेमाल करके दर्द करते हुए हमारे मुंह से उस दांत को निकाल के फेंकता है, तो हम उसके शुक्रगुजार होते हैं। उस रब का कितना शुक्र अदा करते हैं कि जिसने हमारे दांतों को इतनी सफाई से हमारे मुंह में जोड़ दिया कि इतने साल गुजरने के बावजूद भी अगर हम इनको मिसयूज ना करें तो ये खराब नहीं होते। वजह क्या है कि अल्लाह ताला हमसे प्यार करता है, 70 माओ से ज्यादा प्यार है उसको हमसे, उसने हमें इतना कुछ दिया, इसके बावजूद हमारे रवैये कैसे होते हैं कि हम शुक्र नहीं करते। और अल्लाह ताला ने तो इस आयत में कह दिया कि लाइन शकर तुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र करोगे तो मैं तुम्हें ज्यादा दूंगा। ये सूरत इब्राहिम की आयत 7 है। कैसे, दुनिया में भी देखें, अगर आपके घर में कोई खाना पका के भेजे, चाहे मामूली सी चीज हो, बड़ी मोहब्बत से प्यार से कोई पका के भेजे, और जब वो मिले और आप उसको कहें बहुत मजे की थी, मैंने खूब दिल लगा के खाई, तो क्या होगा? अगली दफा आपकी वो दोस्त या साथी जब कोई खाना पकाएंगी तो वो पहले से आपका हिस्सा डाल लेंगी कि अच्छा आपको पसंद आया था, अब मैं हर दफा आपके लिए भेजा करूंगी। बढ़ गई ना नेमत। लअज़ीदन्नकुम, जब एक बंदे की शुक्रगुजारी से उस नेमत को बढ़ा दे तो अल्लाह ताला की जात क्यों नहीं बढ़ाएगी। और इसके बरक्स अगर आप उस खाने को फेंक दें और वो देख ले कि जो खाना आपको दिया था आपके ट्रैश कैन में पड़ा हुआ है, या बहुत अदा से कह दें हम तो नहीं खाते, अच्छा नहीं था, पसंद नहीं आया, कभी दोबारा आपको भेजेगी? नहीं भेजेगी ना। तो यही है वलैन कफर तुम इन अजाबी लशदीद, अगर तुम कुफर करोगे तो मेरा अजाब बड़ा शदीद है, मैं जो अजाब करता हूं फिर वो अजाब बड़ा सख्त होता है। अल्लाह ताला इंसान को किस तरीके से नेमते देके उनका हक अदा करने की दावत देता है, लेकिन इंसान का हाल क्या है कि वो अल्लाह ताला की तरफ से मिली हुई नेमतों को फॉर ग्रांटेड लेता है। इबलीस को भी शुक्र की कदर मालूम होती हुई थी, तभी तो उसने अल्लाह ताला को कहा था ना कि वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन, वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन, तू इनमें से अक्सर को शुक्र गुजार नहीं पाएगा, सूरत अराफ की आयत 17 में। लेकिन हकीकत यह है कि इंसान वाकई कम शुक्र करते हैं। हम जो गुनाह करते हैं ना, वो गुनाह हमारे लिए कफारे बन जाते हैं। किस बात के? वो गुनाह जो हम करते हैं ना, वो हमारी नेकियों को खा जाते हैं। इसी तरह जितनी नेकियां हम ज्यादा करेंगे ना, ये भी एक शुक्र का तरीका होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रातों को इतना क़याम फरमाते थे कि आपके पांव सूजने लगते। और एक मौके पे हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने पूछा कि अल्लाह के नबी आप इतना क़याम क्यों करते हैं जबकि अल्लाह ने आपके अगले पिछले गुनाह माफ कर दिए, तो आपने क्या फरमाया था, क्या फला अकूनु अब्दन शकूरा, क्या मैं अल्लाह का शुक्र गुजार बंदा ना बनू। तो नेमतों पे शुक्र अदा करना ये भी शुक्र गुजारी है, इबादत करना, नवाफिल पढ़ना। एक मौके पे हजरत माज रजी अल्लाह अन्हो ने कहा कि मुझसे अल्लाह के नबी ने फरमाया ए माज मुझे तुमसे मोहब्बत है, बस तुम ये दुआ किया करो, क्या, अल्लाहुम्मा इन्नी अला जिक्रिक व शुक्रिक व हुस्न इबादतिक, ए अल्लाह मुझे अपने शुक्र और जिक्र और अच्छी इबादत की तौफीक अता फरमा। सवाल पैदा होता है कि शुक्र कैसे किया जाए, क्योंकि अमूमन हमारे यहां कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर नहीं है। तो देखिए कि शुक्र दिल, जुबान और आजा से होता है। दिल का शुक्र क्या है कि नेकी और भलाई का इरादा करे और तमाम मखलूक का भला चाहे, जो नेमतें अल्लाह ने दी हैं उसको अल्लाह की तरफ से समझे, हर नेमत को देख के अल्लाह ताला जी आपने मुझे इतनी अच्छी नेमत दी,
किसी की तरफ से भी कोई खैर, कोई मोहब्बत, कोई राहत, कोई ठंडक पहुंचे तो उसको तो कहे, लेकिन अल्लाह को कह दे कि अल्लाह ताला ये आपने दिया है, ये आपका फैसला है, उस रब का शुक्र अदा करना है। ये बिल्कुल वही सोच है कि जो हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा की थी कि जब उनकी बेगुनाही साबित हुई, कुरान पाक में आयात नाजिल हुई तो उनकी मां ने कहा कि उठो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शुक्रिया अदा करो, तो अदा से कहने लगी इनका क्यों करूं, मैं उस जात का करूंगी जिसने इन आयात को नाजिल किया। ये है मशकूर दिल, ऐसा दिल अल्लाह के फैसलों पे राजी होता है, खुशियों में रहता है, वो अपनी तकदीर पे बहुत राजी होगा। तकदीर और शुक्र का बड़ा गहरा ताल्लुक है। शुक्रगुजार बंदा हमेशा तकदीर पे खुश होता है, उसको लगता है कि जो मुझे मिला ये किसी और को नहीं मिला, और जो मुझे नहीं मिला इसी में मेरे लिए खैर थी, और उसका दिल हर लम्हे अपने रब की मोहब्बत से भरता है। फिर ऐसा शुक्र अल्लाह की मोहब्बत को पैदा करता है, अल्लाह से ताल्लुक बढ़ने लगता है। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे कोई चुपके से आपकी मदद कर दे, बस बस ले लो ले लो, बस किसी को बताना नहीं, जिक्र नहीं करना, बड़ी अच्छी चीज उसने आपको दे दी, अब वो चीज पहन ओढ़ के निकलते हैं, लोग कहते हैं वाह कितनी खूबसूरत चीज है, कितना अच्छा रंग है, कितना, आप दिल में क्या सोच रहे होते हैं, इनको तो पता ही नहीं है, ये मैंने तो खरीदी नहीं, ये तो मेरी है ही नहीं, मुझे तो किसी ने मोहब्बत से दी है। तो इसी तरह एक ईमान वाला दिल से शुक्र कैसे करता है कि उसके माल की, उसके औलाद की, उसकी किसी खूबी की कोई जिक्र करता है ना, उसकी खूबी का कोई तस्करा करता है तो वो चुपके से मुस्कुरा देता है, कहता है लोग अल्लाह ताला इनको पता ही नहीं है, ये कह रहे हैं ये इसकी है लेकिन असल में तो ये तेरी है, लोग शक्ल की तारीफ करें वो कहेगा देखो मेरी तो है ही नहीं, ये तो अल्लाह का फैसला है, लोग उसके हुनर की तारीफ करें वो कहता है ये तो मेरा है नहीं। और इस तरह बंदे का दिल अल्लाह की मोहब्बत से फूल जाता है, फिर ये शुक्र जुबान पे आता है, दूसरा दर्जा होता है फिर जुबान का, तस्करा करे इंसान, जिसने नेमत दी है उसका जिक्र करे, उस नेमत को उसकी तरफ लगाए, अल्लाह ताला ने दी है हाँ अल्लाह का शुक्र है, उसको अल्हम्दुलिल्लाह की तौर पे भी किया जा सकता है, उसको लोगों में इस बात का इजहार करके भी किया जा सकता है कि ये मेरे रब ने मुझे तौफीक दी, ये सब तो अल्लाह का देन, अल्लाह की देन है, ये तो सब मेरे रब ने मुझे दिया, यानी फिर जुबान से गुनगाता रहे अल्लाह की मोहब्बतें, यही शुक्र फिर कभी सुभान अल्लाह में बदलेगी, कभी अल्हम्दुलिल्लाह में बदलेगी, कभी इंसान को अपने गुनाह याद आएंगे तो कहेगा हाय अस्तग़फिरुल्लाह, अल्लाह आपने इतना कुछ दिया और मैंने इतना बड़ा गुनाह कर दिया, मैं कितना ना शुक्राऊं। और इस तरह फिर एक इंसान अपने आप को अल्लाह ताला के साथ जोड़ता जाता है, जोड़ता जाता है, फिर वो जुबान पे उसकी तारीफ आती, फिर बड़ाई की बातें नहीं आती, हो ये तो मेरे बाएं हाथ का खेल है, ये तो मैं मिनटों में कर लूं, कुछ नहीं कर सकते आप मिनटों में, अल्लाह ना चाहे तो आप कदम नहीं उठा सकते, वही काम जो रोज अच्छा होता है, जिस दिन आप बड़ी बहुत जरा बड़ाई की बात करते हैं ना, मेरी बिरयानी बड़ी अच्छी बनती है, चले बना के देखिए उसी दिन चावल नरम हो जाएंगे, उसी दिन जल जाएगा खाना। ऐसा शख्स फिर अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक को जोड़ता है, उसकी तारीफें करता है, फिर ये जुबान का शुक्र जो है ना शुक्रिये में बदला, तो इसके बाद फिर तीसरा दर्जा होता है आजाद से शुक्र करना, जवारे, पहले को क्या कहते हैं शुक्र बिल कल्ब, दिल से शुक्र, दूसरे को कहते हैं शुक्र बिल लिसान, जुबान का शुक्र, और तीसरा दर्जा होता है शुक्र बिल जवारह, फिर जवारह के साथ शुक्र होता है आजा से, आंखों का, कानों से, जुबान से, दिल से, हर काम से, फिर इंसान वो काम करना चाहता है जिसके करने का अल्लाह ने हुक्म दिया, जो काम अल्लाह को बड़े पसंद होते हैं वही करता है। आंखों का शुक्र क्या है कि आंखों को वो दिखाया जाए जिससे अल्लाह ताला राजी हो, कानों का शुक्र क्या है कानों को वो सुनाया जाए जो अल्लाह को खुश कर दे, और नाशुक्री इसका ऑपोजिट है, आंखों की नाशुक्री क्या है कि अल्लाह को हराम दिखाया जाए, जुबान की नाशुक्री है कि जुबान से गलत लफ्ज बोले जाए, कानों से गलत चीजों का सुनना ये नाशुक्री की अलामत है। फिर इंसान अमल करता है,
शुक्र का बेहतरीन इजहार क्या है कि नेकियों में कसरत करना। ए मलू आले दाऊद शुक्रा, ए आले दाऊद शुक्राने के तौर पे अमल ज्यादा करो, फिर इंसान शुक्र करता है। कैसे? तारीफ करता है अल्लाह की भी और अपने हाल से वो रवैया दिखाता है कि जिसकी वजह से एक इंसान अल्लाह का पसंदीदा बंदा बन जाता है, मोनेम नेमत देने वाले को खुश करता है। जुबान से अच्छी बात बोलता है, फरिश्ते उसको लिख लेते हैं। दिल में अच्छी बात सोचता है, फरिश्ते उसको नोट कर लेते हैं। और जब अमल से अच्छे काम करता है तो लोग भी उसको देख लेते हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल्लाह की नेमत को बयान करना शुक्र है और इसका तर्क करना कुफर है। अंसार के दो आदमी एक दफा मिले, एक ने अपने साथी से कहा, क्या हाल है? उसने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसी तरह कहा करो। एक शख्स ने हजरत उमर को सलाम किया, आपने उससे जवाब दिया, फिर कहा, क्या हाल है? इसने कहा, मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं। तो हजरत उमर ने कहा, मैं यही चाहता था कि मैं तुमसे यही सुनूं। जरा हम अपने आप को पूछें, कोई हाल पूछ तो ले हमारा, यहां दर्द है, ये हो गया, हाय क्या बताएं, शुक्र। और बाज तो ऐसा शुक्र बोलते हैं कि 100 शिकवे छुपे हुए दिखते हैं उस शुक्र में, नाराजगियां दिखती हैं अल्लाह से। नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बिल्कुल ठीक हूं, मेरे साथ अल्लाह ने बहुत अच्छा मामला किया। इंसान अपने हाल हुलिये से ये जाहिर करे कि मैं बहुत खुश हूं। हमारे असलाफ की आदत थी, जब कोई एक दूसरे से हाल पूछता तो क्यों पूछते थे? ताकि अल्लाह का शुक्र अदा करें और हमारी ये नेकी लिखी जाए। अब्दुर्रहमान जवल्ली है, कहते हैं, जब कोई आदमी किसी को सलाम कहता है और इससे पूछता है कि क्या हाल है, तो दूसरों से जवाब देता है, मैं तेरे सामने अल्लाह की शुक्रगुजारी करता हूं, तो बाएं यानी लेफ्ट साइड वाला फरिश्ता राइट साइड वाले फरिश्ते से कहता है, तो इसको किस तरह लिखेगा? क्योंकि आपको मालूम है ना कि नेकियों को लिखने के लिए राइट हैंड पे फरिश्ता होता है। तो लेफ्ट साइड वाले को बड़ा रश्क आता है इस जुमले को सुन के कि तुम इसका ये कैसे लिखोगे। तो वो कहता है, मैं इसको हम्द करने वालों में लिखूंगा। सुभान अल्लाह। इसी तरह एक बहुत ही प्यारा अमल दिखता है अबू अब्दुल्ला का, जब उनसे पूछा जाता तुम्हारा क्या हाल है, तो वो कहते, मैं तेरे सामने और अल्लाह की सारी मखलूक के सामने इसका शुक्र अदा करता हूं, यानी पूरे यकीन से। यही तो बात है कि जिससे इंसान फिर अपने आप को अल्लाह ताला के करीब पाता है, अल्लाह ताला का महबूब बन जाता है, फिर अल्लाह उसकी नेमत को बढ़ा देता है, फिर उस बंदे को वो चीज नुकसान नहीं देती जो अल्लाह ताला ने उसको इस्तेमाल करने के लिए दी थी। और जो बंदा नेमतों और उनकी हकीकत को नहीं मानता, न शुक्री की जिंदगी बसर करता है ना, वो अपने ही तरफ इस चीज को लेने लगता है। आप देखिए कि कभी कोई बंदा इससे भी ज्यादा ना शुक्रा होगा कि अल्लाह की दी हुई नेमतों को उसी के खिलाफ इस्तेमाल कर ले। क्यों? इसलिए कि उसने अपने आप को अल्लाह की रहमत से दूर कर दिया। कभी भी कोई नाफरमानी करते हुए ये जरूर सोचिए कि ना शुक्रापन होगा कि शुक्रगुजारी। इब्राहिम बिन अदहम के बारे में आता है कि एक बार एक शख्स ने उनसे कहा कि मैं गुनाह करना चाहता हूं। कहने लगे, ठीक है जाओ, मगर ऐसी जगह करना जो जगह अल्लाह ने ना बनाई हो। कहने लगा, ये कैसे हो सकता है, सारी जमीन तो उसकी बनाई हुई है। कहा, अच्छा चलो ठीक है, फिर गुनाह कर लो, लेकिन कोई नेमत इस्तेमाल ना करना उसमें जो अल्लाह ने बनाई हो या अल्लाह ने दी हो। कहने लगा, ये कैसे हो सकता है भाई, हर कुछ तो उसने दिया है। कहा, अच्छा ठीक है, फिर ऐसा करो कि गुनाह कर लो, जाओ कर लो, बस ऐसी जगह चले जाओ जहां कोई तुम्हें देख ना रहा हो। कहेंगे, ये कैसे हो सकता है, अल्लाह ताला तो हर जगह देख रहा है। कहेंगे, अच्छा चलो कोई बात नहीं, जो कर लो, हाँ बस एक काम कर लेना कि जब मौत का फरिश्ता आए तो उसको कहना कि मुझे मोहलत दे दो। कहने लगा, ये कैसे हो सकता है। कहा, जब ये नहीं हो सकता तो बताओ फिर तुम्हें गुनाह करके मिलेगा क्या। इस बात से उस बंदे को इबरत आ गई और वो अपने उस बुरे फेल से रुक गया। तो याद रखिए कि जितना बंदा शुक्र करेगा अल्लाह ताला उसको उतना ही देगा। बाज दफा जो हम गुनाह करते हैं ना,
अल्लाह ताला की कदरदानी देखिए कि मुसीबतों के जरिए से हमारे उन गुनाहों को माफ करा देता है ताकि कल क़यामत के दिन बैंकरप्ट ना हो। इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, लौलल मसाइब लकदिम नयौमल क़यामती मफालीस। अगर मुसीबतें ना होती, यानी दुनिया में अगर हम पे मुसीबतें ना आती ना, तो क़यामत के दिन तो हम मुफलिस बनकर पहुंचते, बैंकरप्ट होते। यानी ये मुसीबतें हमारी हमारे गुनाहों के कफारे बनती है, वरना ढेर नेकियों के जो थे ना वो सारे हमारे गुनाहों की वजह से जाया हो चुके होते। अब देखिए कि क्या कभी आपने किसी बहरे शख्स को नाफरमानी की चीजें सुनते देखे, किसी अंधे को खराब चीज देखते सुने, किसी के टांगे ना और वो गुनाह की तरफ जाए? नहीं ना। तो फिर यही समझ लीजिए कि जिसको जो नेमत मिलती है ना वो उसी से नाफरमानी करता है। अल्लाह ने हमें नेमतें दी, बांटी मुख्तलिफ तरह से, किसी को एक चीज ज्यादा दी, किसी को दूसरी चीज ज्यादा दी, लेकिन जिसको ज्यादा दी उसका हिसाब ज्यादा होगा। रिवायतों में आता है कि जिनको दुनिया में कम माल मिला है वो 500 साल पहले जन्नत में पहुंच जाएंगे। क्यों? कि उनके पास हिसाब देने के लिए कुछ था ही नहीं। शुक्रगुजार शख्स की 5 अलामतें होती हैं। कौन सी? सबसे पहली अलामत उसकी क्या होती है? सबमिशन, इताअत। वो अल्लाह की बात को मानता है। ये ऐसे ही जैसे आप किसी को कहीं मुलाजिम रख लेते हैं ना, यानी आप ही कहीं जॉब करने लग गए। अब वहां बहुत सारे काम आपको पसंद नहीं भी आते, लेकिन मुलाजिम फिर भी वो काम करता है। एम्प्लॉय की ये जरूरत नहीं होती कि वो ये कह दे कि मुझे ये काम करना पसंद नहीं है। बिल्कुल इसी तरह जो बंदा शुक्रगुजार हो जाता है ना, वो हर काम करता है जिसका अल्लाह ताला उसको हुक्म दे, पिकी एंड चूजी नहीं होता। इसी तरह दूसरी अलामत होती है एक शुक्रगुजार इंसान की, अल्लाह ताला से मोहब्बत। क्यों? हमें जो भी कुछ देता है ना उससे हमें कुदरती तौर पर मोहब्बत महसूस होती है। मां बाप के लिए बच्चों की जो मोहब्बत है उसकी बहुत बड़ी वजह यह भी है कि वो डिपेंडेंट होते हैं। बिल्कुल इसी तरह जो बंदा इस जज्बे के साथ नेमतों को लेता है कि ये अल्लाह की देन है, फिर उसको अल्लाह ताला से मोहब्बत होती है। तीसरी अलामत होती है अल्लाह की याद और उसका जिक्र। इसको भी आप देखिए, हमें कोई कुछ देता है ना तो हम उसका तस्करा करते रहते हैं। मसलन किसी को गाड़ी से फायदा मिलता है ना तो वो गाड़ी का तस्करा करते रहते हैं, जॉब के तस्करे, क्योंकि खैर मिल रही ना, फायदा मिल रहा है। इसी तरह चौथी अलामत क्या होती है कि ऐसा शख्स इस बात का इजहार करता रहता है कि यह नेमत अल्लाह की तरफ से आई है, तभी तो शुक्रगुजार बंदा है ना। और पांचवी अलामत क्या होती है कि इस नेमत को अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी में इस्तेमाल करता है, क्योंकि उसको पता है कि अगर मैंने इसको नाफरमानी में इस्तेमाल किया, वलाइन कफर तुम इन्ना अज़ाबी लशदीद, अगर तुमने कुफर किया ना शुक्री की तो मेरा अजाब बड़ा सख्त है। गोया कि आप कह सकते हैं कि नाफरमानी को करना नेमत को खोना है। फिर आप देखिए कि अल्लाह का शुक्र अदा करना भी एक नेमत है, इसका भी शुक्र अदा करना चाहिए। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बारे में आता है कि वो कहा करते थे, ए अल्लाह मैं तेरा शुक्र कैसे अदा करूं जितना करने का हक है, क्योंकि ये भी तो एक तेरी नेमत है, मुझे तो फिर इस पर भी शुक्र अदा करना चाहिए। इंसान जितना ज्यादा अल्लाह का शुक्र गुजार बन जाए वो उतना ही अल्लाह ताला की मजीद नेमतों को पाने वाला है, लेकिन जिन लोगों को नहीं शुक्र गुजार होना होता ना वो नहीं होते। उनका हाल क्या है कि वो हर वक्त शिकवे करते हैं। आज इंसानों को जरा देखें क्या हाल है, हर बंदा शिकवों का शिकार है, ये नहीं वो नहीं, जॉब नहीं, हालात खराब है, खाते पीते भूखे हैं, यकीन करें। घर भरे पड़े और कहते हैं हाय जॉब नहीं, काम नहीं, बड़ी मुश्किल है, हाय ये नहीं, कुछ भी नहीं है, बहुत मुश्किलात है। हालांकि हकीकत ये है कि जिस बंदे को अपने जिस्म की कदर आ जाएगी ना, वो कभी अपने आप को मुफलिस और कलाश नहीं कहेगा। इब्राहिम बिन अधम के बारे में आता है, एक दफा देखा कि एक शख्स फकीर था, फकीर को देखा शिकवा कर रहा था, कंप्लेन्स कर रहा था, मेरे पास कुछ नहीं, मैं खाली हूं, मैं मुफलिस हूं, मैं कलाश हूं। ये उसके पास गए, कहने लगे कि तुम अल्लाह का शुक्र अदा क्यों नहीं करते? तो कहने लगा थैंकिंग फॉर व्हाट, किस बात पे शुक्र अदा करूं,
मिला ही क्या मुझे। कहने के अच्छा तुम ऐसा करो, अपना बाजू काटो और मैं तुमसे 1,00,000 दीनार में खरीदता हूं। दीनार कहते हैं गोल्ड कॉइन को। कहेगा ये कैसे हो सकता है। कहा अच्छा चलो ऐसा करो, अपनी आंखें मुझे दे दो, मैं इसके बदले में तुम्हें 1,00,000 दीनार और देता हूं। कहेगा ये कैसे हो सकता है। कहा अच्छा अपनी जुबान काट के दे दो। जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा का पूछते रहे, वो शख्स नहीं माना। कहने लगे ताज्जुब है तुम्हारे हाल पे, क्या तुमने नहीं देखा कि तुम तो लाखों दीनार के मालिक हो और कहते क्या हो कि मैं मुफलिस और कल्लाश हूं। सिर्फ अपने जिस्म को ही देख लें आप। एक और बहुत ही खूबसूरत वाक्य आता है, इमाम ज़हबी का नाम आपने सुना होगा, इनकी अरबी की एक बहुत मारूफ किताब है सिर अल्लामुल नुबला, उसमें एक वाक्य बयान करते हैं अब्दुल्ला बिन मोहम्मद का। एक बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, सफर बहुत करते थे, अपने ट्रेवलिंग के एक्सपीरियंसेस उन्होंने जमा किए हैं, उसी में ये वाक्य आता है। कहते हैं कि एक सफर के दौरान मैं सहरा में रास्ता भूल गया, साथियों से भटक गए, अकेले थे, अब क्या करें। दूर एक पहाड़ देखा और उसके ऊपर एक टेंट था। इस सोच के साथ टेंट के पास गए कि चलो देखो यहां कोई होगा, कोई मेरी मदद कर दे, कोई रहनुमाई कर दे। कहते हैं मैं पहाड़ पे चढ़ा, टेंट के अंदर दाखिल होने लगा। बहुत फटा पुराना था, सुराख हुए हुए थे, अंदर हवा जाती थी। अंदर से आवाज आई, जब अंदर आके देखा, कहते हैं एक बूढ़ा शख्स वहां बैठा था, अंधा भी था, उसके हाथ भी नहीं थे और पैरालाइज था, मूव नहीं कर सकता था, ब्लाइंड भी था और हाथ भी नहीं और बैठा हुआ, और जुबान से क्या कह रहा था, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी फद्दलनी अला कसीरे मिन इबादी तफदीला। ये वो दुआ है जो मुसीबत ज़दा को देख के पढ़ी जाती है ना। तमाम तारीफें उस जात के लिए हैं जिसने मुझे अपने बहुत सारे बंदों पे बुजुर्गी दी, फजीलत दी, फजीलत देना। कहते हैं यही दुआ पढ़ता जा रहा है कि अल्लाह का शुक्र है जिसने मुझे अपने बहुत सारे बंदों पे फजीलत दी। कहने लगे मैंने उसको कहा कि मैं मुसाफिर हूं, एक सवाल है मेरा तुमसे, क्या मेरा उसका जवाब दोगे। तो वो शख्स कहने लगा कि हां मैं तुम्हें जवाब दूंगा, लेकिन मुझे तुमसे एक फेवर चाहिए, मेरा एक काम कर देना। कहा ठीक है मैं कर दूंगा। कहा अच्छा पूछ लो क्या सवाल है। कहने लगा ये बताओ कि तुम ये किस बात की बुजुर्गी की बातें कर रहे थे, ये किस बात पे शुक्र कर रहे थे। कि अल्लाह तेरा शुक्र है तूने मुझे अपने बहुत सारे बंदों पे बुजुर्गी दी, फजीलत दी। तो उस पे वो बूढ़ा शख्स कहने लगा ये बताओ कि क्या मेरा दिमाग सही काम कर रहा है। कहा हां कर रहा, लग तो यही रहा। कहने लगा देखो दुनिया में कितने लोग हैं जिनका दिमाग खराब है, तो क्या मैं इस बात पे अल्लाह का शुक्र अदा ना करूं कि अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी फद्दलनी अला कसीरिन मिन इबादिही तफदीला। फिर कहने लगा मैं सुन सकता हूं ना। हां सुन सकते हो। कहा कितने लोग हैं जो सुन नहीं सकते, तो क्या मैं इस पे अल्लाह का शुक्र अदा ना करूं, और देखो क्या मैं बोल नहीं रहा, मैं बोल सकता हूं ना। कितने ही लोग हैं जो बोल नहीं सकते, तो क्या मैं फिर दूसरों से बेहतर नहीं हूं। कहेंगे देखो मैं इस्लाम पे हूं ना। कितने ही लोग हैं जो आज बुतों को पूज रहे हैं, तो क्या मुझे अल्लाह ने उन पे फजीलत नहीं दी। कहते मैं दिल में कायल हो गया कि वाकई सही शुक्रगुजार बंदा। खैर इनके सवालों का जवाब दिया इसने, तो अब ये कहने लगे अच्छा बताओ भाई तुम्हारा क्या सवाल था, तुम मुझसे क्या मदद चाहते थे। कहने लगे कि इस पे उस शख्स ने कहा कि मेरा सारा खानदान मर चुका है सिवाय एक लड़के के, और मेरी ये हालत है। अब वो लड़का जो है वो मेरे खाने पीने का इंतजाम करता है, लेकिन कल से वो आया नहीं है। अब ये तो यहां से मूव नहीं कर सकता था ना। कहने लगा कि जरा तुम उसे ढूंढ के ले आओ कि मेरा बेटा जो है वो मेरे पास कल से आया हुआ नहीं है। इन्होंने कहा ठीक है। कहते मैं बाहर निकला कि देखता हूं किधर है, कोई इधर उधर दिखे। कहते दूर से मुझे पहाड़ के ऊपर कहते हैं गिद्ध उड़ते हुए दिखे, जी वल्चर्स।
कहते हैं कि मैंने उनको देखा तो मुझे एकदम ख्याल आया कि ये तो हमेशा वहीं आते हैं जहां कोई डेड बॉडी होती है। मैं उस तरफ चल पड़ा और कहते हैं कि मैंने पहाड़ पे जाके क्या देखा कि एक लड़का, उसकी लाश पड़ी हुई है, लोमड़ी ने, वुल्फ ने उस बच्चे को खा लिया हुआ था और अब गिद्ध उसकी लाश को खा रहे थे। कहते मैं फौरन समझ गया कि ये उसी शख्स का बच्चा है, लेकिन उसको कैसे बताऊं। कहने लगे कि मैंने अपने अंदर इस बात की हिम्मत नहीं पैदा की कि मैं उसको ये खबर दूं, लेकिन वादा किया हुआ था, बताना भी था। वापस पलटा उसकी तरफ। इतने में अल्लाह ताला ने मेरे दिल में हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम का ख्याल डाल दिया। मैं वहां गया, उनके मुझे देखते ही वो कहता है, अरे तुमने उसको कहां से पाया? यानी उसको इतना यकीन था कि बेटा इसको मेरा मिल जाएगा। तो ये कहने लगे कि मैंने उसको कहा कि ऐ शख्स तू मुझे एक बात बता, क्या तुम अल्लाह को ज्यादा प्यारे हो या हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम? कहने लगा यकीनन अय्यूब अलैहिस्सलाम ज्यादा प्यारे थे। अच्छा ये बताओ कि तुम्हारा दर्जा अल्लाह ताला के पास ज्यादा है या हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम का? कहा यकीनन अय्यूब अलैहिस्सलाम का। कहा तो बस फिर अल्लाह से अजर तलब करो, तुम्हारे बेटे को लोमड़ी ने खा लिया और अब वो इस दुनिया में नहीं है। कहते हैं कि मेरी ये बात सुन के उस शख्स ने ऊंची आवाज से कहा अशहद अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहद अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, और यही कहते कहते उसकी जान चली गई, जान निकल गई। पानी पिलाने की उसको कोशिश की लेकिन वो इस दुनिया से जा चुका था। कहते हैं मैंने उसको नहलाने धुलाने की कोशिश की, इंतजार किया कि कोई यहां रास्ते से गुजरता हुआ मुसाफिर आए, कुछ लोग आ गए, मैंने मिलके उनके साथ उसका कफन दफन करवा दिया। कहते हैं कि उस रात जब मैं बिस्तर पे लेटा, यानी रात का वक्त था, तो मैंने ख्वाब में उसी शख्स को एक बहुत अच्छे हाल में देखा, बिल्कुल उसकी शक्ल हालत बदल चुकी थी। तो मैंने उससे कहा कि तुम्हारा ये हाल कैसे बदला? उस पे वो कहने लगा कि मेरे रब ने मुझे कहा सलामुन अलैकुम बिमा सबरतुम फनेम उकबद्दार, सलाम हो तुम पर उस सबर के बदले जो तुमने किया और क्या खूब इंजाम है घर का। हम सब अपने आप को देखें, खेल लगता है ना जब हम कहते हैं हाय हाय बस कुछ नहीं। हाँ वाकई नहीं है कुछ, और वो क्या है? सबर नहीं है। इसीलिए तो अल्लाह ताला ने कहा कि इन नफी जालिकल आयातिल लिकुल्ली सब्बारिन शकूर, बेशक इसमें हर सबर और शुक्र करने वाले के लिए निशानियां हैं। जो साबिर नहीं होता ना वो शाकिर भी नहीं होता। इसलिए अगर अपनी नेमतों को बढ़ाना चाहते हैं ना तो अल्लाह ताला से बेहतरीन नेकियों की तौफीक मांगे। हम नेमतों को ले लेंगे मजीद जब हम अल्लाह ताला की तारीफें करेंगे, और तारीफ नहीं करेंगे ना तो आई भी नेमत भी चली जाएगी। अल्लाह ताला इन नेमतों के साथ बंदे को क्या कुछ सिखाता है। इमाम इब्ने कय्यिम रहमहुल्लाह कहते हैं कय्यिदु नेमतल्लाहि बिशुक्रिल्लाह, नेमतों को कैद कर लो अल्लाह के शुक्र के जरिए। मोहर लग जाती है ना, जैसे खत पे मोहर लगती है या उसको सील करते हैं ना, तो उसके जो अंदर कागज होते हैं ना वो बाहर नहीं निकल सकते। बिल्कुल इसी तरह से जब हम नेमत पे शुक्रिया कह देते हैं ना अल्लाह ताला का, तो वो नेमत हमारी महफूज हो जाती है, जम जाती है। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु कहा करते थे इन नेमतु मौसूलतु बिशुक्र व शुक्रु यतअल्लक बिल मजीद, बेशक नेमत शुक्र के साथ जुड़ी हुई है और नेमत बढ़ती रहेगी जब तक के शुक्र बढ़ता रहेगा। अपने आप को चेक कीजिएगा कितना शुक्र है, और ये कब आता है? जब दुनिया के मामलात में अपने से नीचे वालों को देखें।
और दीन के मामलात में अपने से ऊपर वालों को देखें। हम थोड़ी सी नेकियां करके कहते हैं अब कर तो ली, अब और क्या करें, नहीं अभी तो बहुत कुछ करने वाला। अगर एक इंसान अल्लाह ताला के साथ देखे अपने मामले को तो उसको खुद ही समझ आ जाता है कि मैं कहां हूं। अल्लाह ने यह वक्त हमें काम के लिए दिया, आराम के लिए नहीं दिया। छोटे छोटे परिंदे सुबह उठ जाते हैं, हम क्यों सोए रहते हैं? अल्लाह ने खाने को दिया, अगर मुंह में छाले निकल आए तो क्या हो? सर्दी से बचने की चीजें हमारे पास ना हो तो क्या हो? फ्रीज हो जाए, जम जाए हमारे खून। अल्लाह ने जो चीज जिस मकसद के लिए दी होती है ना, उसे वही मकसद लेना होता है। मसलन दूध दिया ना पीने के लिए, तब उससे बर्तन धोने लगे तो ये न शुक्री होगी न कदरी होगी। इसी तरह ये वक्त, ये जिंदगी काम करने के लिए दी थी। जब हम इसको दूसरी चीजों में लगा देते हैं ना, तो ये इसकी ना कदरी करना है। अल्लाह ने सितारे दिए थे ताकि तुम इनसे रास्ते मालूम करो। लोग जब इनसे किस्मत के हालात मालूम करने लगते हैं ना, तो ये इसकी ना शुक्री है। अल्लाह ताला ने हमें सेहत दी थी ताकि इस सेहत को अल्लाह के रास्ते में लगा दो, इससे पहले कि सेहत चली जाए हम इंतजार करते हैं बूढ़ा होने का। हमारा तसव्वुर क्या है कि दीन का काम करने वाले बड़े बूढ़े होते हैं, सारी ताकतें सारी एनर्जियां दुनिया को दे के बुढ़ापे में रब की तरफ जाते हैं। किसी को नहीं पता कल आने वाला दिन हमारे नसीब में बीमारियां ला रहा है या परेशानियां ला रहा है। अल्लाह के नबी ने फरमाया दो नेमतें ऐसी हैं जिसकी अमूमन कदर नहीं की जाती जब वो होती हैं, नेमतान मखबूबतान। कौन सी दो नेमतें हैं? सेहत और वक्त। सेहत होती है तो इंसान की मशगूलियाती और होती हैं, किसी को कुछ समझते ही नहीं है, किसी को खातिर में नहीं लाता। और जब सेहत जाती तो कहते हैं हाय अब कैसे सीखें, अब याद नहीं होता, बैठते तो कमर दुखती है, साथ अपने कुशन उठा उठा के फिरते हैं, कभी एक पहलू पे बैठते हैं कभी दूसरे पे, लिखने लगे तो लिखना नहीं आता, हाथों में जोड़ों में दर्द होनी शुरू हो जाती है, थोड़ी नजर टिकाएं तो आंखें, नजर कमजोर होती है तो आंखें दुखने लगती हैं, याद करें तो सर में दर्द होने लगता है। और हर नया दिन हमारी जिंदगी में यही कमी से कमी ला रहा है। हर वो बंदा जो इसको इस्तेमाल कर लेगा उसको फायदा होगा। जिसने आंख से हराम चीज को देखा उसने आंख की नाशुक्री की, उसने सूरज की नेमत की भी नाशुक्री की, क्योंकि रोशनी तो सूरज से ही आती है ना। तो अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि उसके शुक्रगुजार बंदे बन जाएं। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.